आज कर रहे हैं बॉबर का, ओह सॉरी ESD का क्लच चेंज। प्रॉब्लम आ रही है इस सेल्फ मारते हुए, कट के वॉइस आ रही है बहुत ज़्यादा, और स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम कर रही है। तो अब हम इसका काम कर रहे हैं, इसे रिप्लेस करेंगे आज। तो अब हमने खोल दिया इसका मैग्नेट, इसको हम बाहर निकाल रहे हैं। इसमें ये प्रॉब्लम आती है कि ये दोनों साइड में घूमना शुरू कर देता है। ये जैसे ये स्लिप मार जाता है कई बार, तो इस वजह से इसके अंदर ये प्रॉब्लम आती है। तो हम ये दोनों सेट ही रिप्लेस करेंगे। तो अब ये खोल गया है, पूरा लूज हो गया और यहाँ पे ये कट जाता है। जैसे ये हम दिखाते हैं भाई, यहाँ पे लाइनिंग आ जाती है, कट जाता है, तो इसकी वजह से घूमने स्टार्ट कर देता है। तो अब हम डाल रहे हैं इसके अंदर वनवे नया ब्रांड की भी है। टाइट कर देते हैं हम और फटाफट फिटिंग। फाइनल टाइट अब बाइक पर करेंगे हम। अभी फिलहाल इन बोल्ट और ऐसी लूज छोड़ा जाएगा। ये हो गया हमारा मैग्नेट फिट। अब चलो बोल्ट टाइट ऑफ कर दिया। अब हमारी गाड़ी हो गई है फिट। अब एक बार हम सेल्फ लेकर देखेंगे इस गाड़ी का परफॉर्मेंस कैसी है। और जैसा हमें चाहिए था वैसा, पहले क्या था सेल्फ मारते हुए में कट के आवाज़ें आ रही थी, तो आप परफेक्ट।